3 टीमों में से एक टीम का टोटल वजन आ चुका है 7 किलो 300 ग्राम, दूसरा आ चुका है 4 किलो 100 ग्राम, लेकिन एक चीज बाकी है और टीम एक ही दोनों सुइयां बाकी है उसमें। भाई अब जा रहे हैं राहुल के घर पे दूसरे वाली बर्फ देखने। चलो बैठो। हमारे पास राहुल और एक सीधी है ना, उसमें 2 किलो निकल रहा है। ठीक है, वो 100 ग्राम निकल रहा है। गाइस एक तो अब देखते हैं हमारी बर्फ का हाल। और भैया को क्या लगता है ये बर्फ 10 दिन तक सस्टेन कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे? तो भाई यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं, यहाँ पर